है फीवर की कल बात चल रही थी इस सिलसिले में और एलियम सीपा का भी मैंने जिक्र किया था नज़ले के लिए ये ख़ास तौर पर जो जिसकी इलामतें प्यास की तकलीफ से मुशाबे हों ऐसे नजलों में ये काफ़ी मुफीद रहता है लेकिन वाज बात यह है कि आँखों में इससे खराश नहीं पैदा होती मगर बाकी तमाम वजूलात में खराश पैदा हो जाती है इस सिलसिले में हे फीवर का जिक्र चला था मैं उसके साथ इसकी इनामतें बताता हूँ एलियम सीपा का हे फीवर अमूमन अगस्त में वाक होता है यानी गर्मियों के आखिर पर जो हे फीवर हो उसका ज्यादातर ताल्लुक एलियम यानी ज्यादातर नहीं एलियम सीपा से भी उसका ताल्लुक होता है और उसमें अगर इनामतें बाकी पाई जाए तो एक दो खुराकों में ही हे फीवर को आराम आ जाता है लेकिन हे फीवर और आम नज़लाती बीमारियों के फ़र्क को वाजभ तौर पर सामने रखें तो उससे एक मज़ीद एहतियात सामने आ जाती है हे फीवर पैदा होने से जब झिलियाँ छिल जाती हैं अंदर ज़ख्म से वाक़ हो जाते हैं फिर दूसरे नजलाती जरासीम आकर वहाँ जगह पकड़ लेते हैं और उससे बलगम जर्द हो जाता है या सब्ज हो जाता है छाती पर असर ये तमाम चीज़ें बरह रास्त हे फीवर से नहीं हो रही बल्कि हे फीवर से जो बार बार छीला गया है अंदर जिसम वरना हे फीवर खुद जरासीम की पैदावार नहीं है और जो दवाएं आप देते हैं हे फीवर को वक्ती तौर पर ठीक करने के लिए वो अक्सर जरासीम का मुकाबला करके उनको रोकती हैं और वक्ती फ़ायदा दे जाती हैं लेकिन मुस्तकिल इलाज है फीवर का वो आजी दवाएं नहीं हैं मुस्तकिल इलाज वो अंदरूनी कमज़ोरी है जिसके नतीजे में हे फीवर होता है और वो किसी अनजाने खौफ की वजह से अनजाना इसलिए कि हम उसको मुयन नहीं कर सकते जिसम उन चीज़ों के ख़िलाफ़ रद्द दिखाता है जिनसे कोई शर् वस्ता नहीं होता आमतौर पर आम खाना एक आदमी खाता है दूसरा भी वही खाता है तो उसको तकलीफ हो जाती है मसलन ये जो एलर्जी है इसमें एलियम सीपा वाली जो एलर्जी है उसमें ख़ास तौर पर इसकी आड़ू की जीद से भी एलर्जी होती है और बाज दवाएं हैं जिनमें बाज फलों आम रोज़मर्रा के सब्जियों फलों से भी एलर्जी हो जाती है तो ये मिसाल इस बात की है कि अनहोना कोई अनजाना अन खौफ है जो कभी जिस्म को पे वाक़ा हुआ है एलर्जी के सिलसिले में मैंने जहाँ तक गौर किया है मेरा ख्याल है कि बचपन में बाज बाज़्याति के नतीजे में एलर्जियाँ पैदा होती हैं और बच्चा चूंकि मामूली तौर पर हसास होता है इसलिए माँ बाप को पता नहीं लगता वो क्या दे रहे हैं और क्या ये अमल दिखा रहा है लेकिन उसके जिसम के अंदर गहरे खौफ दाखिल हो जाते हैं इसलिए बच्चों के मामले में गजा के साथ बहुत एहतियात बरतनी चाहिए अब जैसा कि मैंने बताया खट्टी गजा अगर बार बार देंगे कि जी ऑरेंज का बड़ा फ़ायदा है तो वो बेखिर एलर्जी में तब्दील हो जाएगा इसी तरह और भी बहुत सी गजाएं हैं बचपन में तेज फूलों की खुशबू बच्चों के करीब ले आए या बच्चे बाज नाक के करीब करके फूल सूंघते हैं उसके नतीजे में बाज दफ़ा एलर्जी पैदा हो जाती हैं तो हे फीवर का असल इलाज एलर्जी का इलाज है और एलर्जी के इलाज के लिए होम्योपैथी में एक इस है एंटीसोरिक दवाएं सोरा उस बीमारी को कहते हैं जिसका जल्दी गहरी जल्दी अमराज से ताल्लुक हो और नजलाती बीमारियां जो ज्यादा गहरी हों उनका जल्दी अमराज से भी एक गहरा ताल्लुक होता है क्योंकि जैसा कि मैंने बयान किया था नजला अंदरूनी जल्द है